हेलो दोस्तों, ये है गुलदाउदी या सेवंती का प्लांट। इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया था। तो चलिए इसे हम पॉट में लगाते हैं। इसके लिए मैंने मिट्टी, गोबर की खाद और रेत को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम पॉट में सूखी पत्तियां डालेंगे और जो सॉइल मिक्स बनाया है उसे डालेंगे। अब हम सेवंती के प्लांट को गमले में लगाएंगे और फिर वाटर डालेंगे। सेवंती एक विंटर प्लांट है और इसमें काफ़ी खूबसूरत फूल आते हैं और ये कई कलर के होते हैं।